व्हाट्सअप गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। और आज हम खेलने जा रहे हैं माइनक्राफ्ट। मैं आपको माइनक्राफ्ट में कुछ ऐसे हैक्स नहीं, आज मैं आपको एक फार्म बनाना सिखाऊंगा जिससे आपकी खाने की कमी पूरी हो जाएगी। क्रिएटिव मोड, शो कोऑर्डिनेट्स। आज मैं आपको दिखाऊंगा ऑटोमेटिक कुक्ड चिकन फार्म। तो कोई एकदम साफ प्लेन सी जगह, वहाँ बीच जंगल में होता है। बोरी बोरी जगह मिल गई, चलो मिल गई जगह, पास में ही थी। जल्दी उतर गए। उसके लिए हमें क्या क्या चीज़ चाहिए पहले मैं आपको दिखाता हूँ। डिस्पेंसर, हॉपर, कंपैरेटर, रिपीटर, रेडस्टोन और लावा की बकेट और कांच। आप कोई सा ब्लॉक यूज़ कर सकते हैं, मैं कांच का यूज़ कर रहा हूँ। चेस्ट और मुर्गी के अंडे, मुर्गी का अंडा। अब यहाँ ऐसे ऐसे करके आपको ये रखना है। चेस्ट, डबल चेस्ट बना लीजिए एज योर विश। और चेस्ट का काम खत्म यहाँ। अब हमें चाहिए स्लैब, एक कोई सा भी स्लैब यूज़ कर सकते हैं आप एज योर विश। पीछे आपको नहीं लगाना है, सिर्फ आगे आगे। तो यहाँ एक ब्लॉक लगाना पड़ा। और यहाँ से ब्लॉक लगाना है, यहाँ ये, देन इसके ऊपर एक हॉपर। क्या चाहिए, डिस्पेंसर का काम यहाँ खत्म। चाहिए टेम्पररी ब्लॉक, कॉबलस्टोन ले लेते हैं। इस साइड में इधर से आपको एक कंपैरेटर, एक रिपीटर, फिर यहाँ थोड़े से ब्लॉक्स। फिर ऐसे करके आपको एक सिस्टम बनाना है। यहाँ कनेक्ट होगा और देन यहाँ ऐसे करके, ठीक है। अब यहाँ डालो लावा, खत्म लावा का काम। स्टोन का भी, हॉपर का भी। अब आपको यहाँ एक प्लेटफॉर्म बनाना है। ऐसे ऐसे करके यहाँ एक प्लेटफॉर्म, और फिर ऐसे ऐसे करके इसे कवर करिए। अब आपको इसमें जी भर के चिकन भर देना है। ये मैंने भर दी चिकन, इसमें जी भर के सब खत्म। फॉर अ डेमो मैं लेता हूँ कुछ मुर्गी के अंडे। ऐसे ही मुर्गियाँ ड्रॉप करेंगी अंडे, पर यहाँ और ये क्लॉक चलने लगी और ये बच्चा ही बाहर आ गया। जैसे जैसे मुर्गियाँ अंडे डालती जाएंगी, ये ऐसे फूटते जाएंगे, जिसमें से बच्चे निकल गए वो ऐसे रहेंगे। और जब वो बच्चे अपने आप बड़े हो जाएंगे तब वो इस लावा में जलेंगे, पर उनका चिकन नहीं जलेगा लावा में, वो आगे इस चेस्ट में आ जाएगा। थोड़ी देर वेट करते हैं कि चिकनों के बड़े होने का। यहाँ से खिला सकता हूँ सीड, SWD।
चिकन भी है आ गया। सो आई होप आपको इस वीडियो में मज़ा आया होगा। ये बिल्ड है आप अपनी सर्वाइवल सीरीज़ में चला सकते हैं। अगर आपको मेरी सर्वाइवल सीरीज़ देखनी है तो हिट लाइक इस वीडियो पे और सब्सक्राइब। तो तब तक के लिए बाय बाय।